नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। मैं हूं राहुल और आप देख रहे हैं पीएमई विद्या चैनल्स और एनसीईआरटी का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। और हम यहां पर हाजिर हैं आपके लिए लेकर ये आज कक्षा दसवीं का साइंस का सेशन, जो कि हमारा लाइव फोन इन प्रोग्राम है। इसमें हमारे साथ एक गेस्ट हैं और आज हम जो पढ़ने जा रहे हैं उस विषय का नाम है, टॉपिक का नाम है जैव प्रक्रम, यानी कि लाइफ प्रोसेसेस वी आर गोइंग टू लर्न इन दिस सेशन। और आपको ये पढ़ाने के लिए हमारे साथ जुड़ रहे हैं श्री सुशील कुमार जी। आप पीजीटी बायोलॉजी हैं, केंद्रीय विद्यालय अलीगंज लखनऊ में अपनी सेवाएं दे रहे हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है सुशील जी, नमस्कार। गुड आफ्टरनून टू एवरीवन। सर, वेलकम इन दिस सेशन। और मैं अपने सभी दर्शकों को बता दूं, जो आप हमारे साथ चैनल नंबर 10 पर जुड़े हुए हैं, आप यदि हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो आप टेलीफोन कर सकते हैं 8800-440-559 के माध्यम से, और हमें ईमेल कर सकते हैं यदि कोई आपका क्वेश्चन होता है, क्वेरी होती है, तो dth.class10@cieet.nic.in ये हमारे कोऑर्डिनेट्स हैं। और लाइव प्रोसेसेस को समझने के लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक जो चीज़ें हैं उन सब का आज यहाँ पर जिक्र होने वाला है, तो बेहतर तरीके से समझेंगे आप इस चैनल नंबर 10 पर अपने इस लाइव सेशन में। सुशील जी, आई रिक्वेस्ट यू टू प्लीज़ बिगिन दिस चैप्टर सो दैट वी मे लर्न व्हाट इज जैव प्रक्रम एंड लाइव प्रोसेसेस। थैंक यू वेरी मच एंड वेलकम टू द ऑल स्टूडेंट्स हु हैव जॉइंड दिस सेशन। फ्रेंड्स, वी ऑल आर लिविंग ऑन दिस अर्थ एंड टुगेदर अस देयर आर मैनी प्लांट्स एंड मैनी एनिमल्स आर ऑल्सो लिविंग। सो हाउ डू वी टेल द डिफरेंसेस बिटवीन व्हाट इज अलाइव एंड व्हाट इज नॉट अलाइव। सजीव और निर्जीव में हम डिफरेंस करने के लिए क्या सबसे महत्वपूर्ण चीज देखते हैं। अगर मैं आपको एक एग्जांपल दूं, इफ वी सी ए डॉग रनिंग और एनी कैटल इज रनिंग और ए काउ च्यूइंग द कड और ए मैन शाउटिंग लाउडली ऑन द स्ट्रीट, सो वी नो दैट दीज आर लिविंग बीइंग्स। सो व्हाट इफ द डॉग और द काउ और द मैन वेयर व्हाट वी थिंक व्हेन द काउ और मैन और एनी ऑर्गेनिज्म व्हेन इज स्लीपिंग। सो व्हेन वी आर ए स्लीप सो वी वुड स्टिल थिंक दैट वी आर अलाइव। सो बट हाउ डिड वी नो दैट? सो वी सी दैट वी आर ब्रीदिंग और एनी ऑर्गेनिज्म इज ब्रीदिंग एंड likewise other processes are also takes place in case of the plants. So we see the green plants and we take the criteria of the living or non-living is the green color. But what about the plant that have leaves of the color other than green? Although they also grow over time, so we know that they are also alive as like mushroom, like any other fungus. So this is not a clear cut criteria for the plant that is the green color. So what should be the criteria? So in other words, we tend or think of the some sort of the movement, either growth related or not, as tend to think there are the some common evidences, like you will be able to see these all are the living creature, either plant or either they are animal. So in these animals and plants, there is clear cut observation that some visible movement takes place. So there is one more criteria, that is the visible movement also. So using the visible movement as the defining criteria of life is found in your previous lectures. You have also found that it is also not enough criteria. So movement over very small scale will be invisible to the naked eye. Movement of the molecule, for example, is this invisible molecular movement necessary for life? If we ask this question to a professional biologist, then the answer will be the yes. So we can say for the survival of the of any person or any living creature over the earth, they have to use some processes that is useful for carried out
to day-to-day process, day-to-day practices and day-to-day activities in them, like movement, like respiration, like sensitivity, like growth, reproduction, like excretion, like nutrition. And these processes are very useful for the survival of the living organism over the earth. So, sir, here is a question arises for you. If we talk about the life processes, as we are watching so many of living organisms on this slide, which you have just shown on the screen. So, is there any mnemonic or tactics to learn the processes of life? Because we are talking about the students of class 10. So, क्या कोई उन्हें ट्रिक बताई जा सकती है ताकि वो इस चीज को आसानी से समझ सकें? Yes, there are clear cut mnemonics. और मैं तो कहूँगा कि बच्चे अपने मन से अपनी सुविधा अनुसार भी mnemonics बना सकते हैं. जी. एक ट्रिक जैसे मैंने बनाई है, that is the message grain, GREN और MRIS, message grain. So here the M for movement, R for reproduction, S for sensitivity and G for growth, as well as R for reproduction, E for excretion and N for nutrition. So as far as the message grain is concerned, so like the movement, respiration, sensitivity, growth, reproduction, excretion, nutrition, these all are known as life processes, and these are 7 in number. And these processes are found in each and every living organism, and this is the criteria to decide whether something is alive or not. So these life processes help in the maintenance function of the living organism in the body. There are some wear and tear process takes place. So during that process, these life processes help in maintenance and survival of the organism. As well as we also need energy for the survival over the earth. For example, we are discussing over the life process, so we are using some watt of energy. Similarly, when anyone is running, anyone is singing, anyone is doing some sort of work, so he or she need energy, and this energy came from the food, and food is taken by the process of the food is taken during the process of intake of the food, and this is whole about known as nutrition. So we can say that nutrition is the process of taking food by an organism, and it is also utilized by them for the their various processes. So this is the one of the process, and we all know that the food is oxidized in our body and the energy is liberated, and this energy is stored in our body and used for the various processes. So this is for the food. Similarly, we take the oxygen by the help of the air when we take the we do the practice of breathing, that is the inspiration and expiration. So during the process of the respiration, respiration we can say it is the process by which the food is bind in the cells of the body and with the help of the oxygen. So aap samajh sakte hain ki mere aapke sharir mein there are billions of these cells, and pratyek cell mein jab hum aap bhojan lete hain to wo bhojan hamari body mein pahunchta hai, उसका धीरे हमारी बॉडी में, फिर उसका जब पूरी कंप्लीट डाइजेशन के बाद ब्लड में पहुंचने के बाद फिर हमारे शरीर के अलग अलग भाग में पहुंचता है और अलग सेल पहुंचता है, और उन सेलों तक ऑक्सीजन पहुंचनी होती है, और ऑक्सीजन जब वहां पहुंचती है तो उस फूड के जो डाइजेस्टेड फूड का के रूप में जो प्रत्येक सेल में है उसका वहाँ पर ऑक्सीडेशन होता है, कंबशन होता है, और कंबशन से एनर्जी रिलीज होती है. Similarly, there is a process of transportation. So transportation, we can explain it as it is the process by which food, oxygen, water, waste product, जो भी चीजें body के अंदर है इनको एक जगह से दूसरी जगह भेजा जाता है. And we all know that
the best transporting material in our body is blood. So blood help in the transport of the various substances, and along with blood there are other fluid also play important role. So like lymphatic fluid and another fluid. So transportation is one of the criteria. So when we use the food and some part of the food is remain undigested, so that food is liberated from our body, or we can say the waste product are removed from the body or by the process of excretion. So this is another life process. So these are some of the important life processes, and likewise reproduction, and likewise nervous system is also a part of that help in the sensitivity of any person toward the stimuli. Excretion, nutrition, reproduction, growth, sensitivity, respiration, these all are the life processes. In case of viruses are said to be the alive. So they are not said to be the live. They are said to be the connecting link between living and non-living substances, because some of the processes are not found in the viruses. And when viruses enter in the host of the body, when virus do the infection to the host, and when reaches in the host, and after reaching to the host, virus uses the machinery of the host organism and start to do start to make the substances which are necessary for their survival, or which are necessary for their multiplication also. So we can say that virus did not fulfill the criteria of living organism. It has some character of the living organism and some character of the non-living organism. Or agar biology mein aise example hote hain ki jinke andar kuch character living organism ke hote hain, kuch character non-living organism ke, unhe hum connecting link keh dete hain. So this is for the viruses. अब अगर हम बात करें न्यूट्रिशन की बात करें जी. तो न्यूट्रिशन में अगर हम देखें तो हम और आप लोग न्यूट्रिशन लेते हैं, और न्यूट्रिशन एक प्रोसेस है जिसमें हम और आप लोग फूड को लेते हैं. कोई भी ऑर्गेनिज्म फूड को लेता है और इसे यूटिलाइज करता है अपनी बॉडी में टू बिल्ड द बॉडी फॉर ग्रोथ, टू रिपेयर द डैमेज्ड पार्ट ऑफ द बॉडी, और वी कैन से द वियर एंड टियर, एंड फॉर द एनर्जी. और आपने देखा होगा कि जब किसी भी व्यक्ति को सही ढंग से न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता है तो फिर हम कंडीशन उसे कहते हैं कुपोषण, अर्थात उसे कह देते हैं मेल न्यूट्रिशन. सो दैट इज नोन एज मेल न्यूट्रिशन. लाइफ ऑन अर्थ डिपेंड ऑन द कार्बन बेस्ड मॉलिक्यूल, एंड मोस्ट ऑफ द फूड आर आल्सो कार्बन बेस्ड. फॉर आप अगर देखेंगे जितने भी ऑर्गेनिक कंपाउंड हैं उनमें सब जगह कार्बन पाया जाता है, चाहे कार्बोहाइड्रेट हो सकता है, प्रोटीन या फैट. सो दे आर रिच इन द कार्बन एटम. सो दैट इज व्हाई दे आर नोन एज ऑर्गेनिक सब्सटेंस. सो दीज ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस आर यूज्ड एज ए रॉ मटेरियल बाय द लिविंग ऑर्गेनिज्म, एंड दीज आर यूज्ड एज ए फूड, और एज वेल एज वी टेक द वाटर एंड एयर. सो एज द न्यूट्रिशन इज कंसर्न, so nutrition may be of the two type. One type of nutrition is known as autotrophic nutrition, and another type of nutrition is known as heterotrophic nutrition. So the word auto itself suggests, auto means self, or trophy means trophy is related with the nutrition. So autotrophic nutrition is the nutrition when the organism prepare their own food from the simple inorganic substances like carbon dioxide, water, in presence of sunlight and chlorophyll. So this is the process. We all know that this process is known as photosynthesis, and all green plant and some bacteria do the process of the photosynthesis. So agar dharti par hare bhare paudhe na hote to mera aur aapka jeevan survival में निश्चित ही परेशानी हो सकती थी, क्योंकि जो ड्यूरिंग द प्रोसेस ऑफ ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन द ग्रीन प्लांट सिंथेसाइज द फूड, एंड सम एनिमल्स एंड इवन सम प्लांट्स आर डिपेंड ऑन ऑटोट्रॉप ऑन डिपेंड ऑन द प्रोड्यूसर
or we can say the green plant for their survival, for getting the food. Another type of nutrition is known as heterotrophic nutrition. So in this category, the organism is not able to synthesize their food, and that organism get their food directly or indirectly from plant. For example, all animals, fungi, and there are some bacteria which are kept in the category of the heterotrophic nutrition. So again, the heterotrophic nutrition consists of two types. One is known as saprophytic, another parasitic, or parasitic mode of the nutrition. So agar hum dekhen to ye saprophytic mode of nutrition hamare bachchon ne dekha hoga. अभी बारिश हुई थी और आपने बारिश के दौरान अपने आसपास देखा होगा कि जो सड़ी गली चीजें थी, उन सड़ी गली चीजों पर आपने देखा होगा कुछ विशेष प्रकार के प्लांट ग्रो हो गए थे, और उन प्लांट को हम कहते हैं फंजाई. सो दोज प्लांट आर नोन एज फंगस, एंड दे आर यूनिक प्लांट बिकॉज दे ग्रो ऑन डेड एंड डिकेइंग सब्सटेंस, एंड दे हैव ए कॉम्प्लेक्स नेटवर्क ऑफ द हाइफी and so many hyphae togetherly form the mycelium that is the vegetative body of the fungus. And with the help of the hyphae, the fungus do the absorptive mode of nutrition. So water and mineral absorb karta hai wo sadi gali cheezon se, aur wahin se apna nutrition paida, apna prapt karta hai. Jaise hum aur aap log mushroom lete hain, that is a rich source of the protein. हम लोग जानते हैं जो वेजिटेरियन है उनके लिए प्रेफर किया जाता है कि आप मशरूम लें. ऐसे ही हमारे आपकी जब कभी ब्रेड पानी में भीगी हुई छूट जाती है तो उस पर देखा होगा पिन मोल्ड या ब्लैक कलर की छोटी छोटी डॉट लाइक स्ट्रक्चर डेवलप हो जाती हैं, दैट इज ए टाइप ऑफ फंगस. हम लोग अगर कोई शुगर रिच सब्सटेंस रख देते हैं, देन वी सी दैट ऑन द शुगर रिच सब्सटेंस देयर इज टाइप ऑफ फंगस फफूंदी की तरह डेवलप हो जाए, दैट इज नोन एज ईस्ट. और हम अगर मीठा कोई सिरप रख दें और शाम को अगर गन्ने के सिरप को देखें तो वो खट्टापन आ जाता है, तो उसमें ईस्ट ग्रो हो जाता है और वो फिर बायोकेमिकल प्रोसेस करता है, वो कुछ विशेष प्रकार के एंजाइम जैसे जाइनेज सिक्रीट करता है और उसकी वजह से फिर फर्मेंटेशन हो जाता है उस शुगर सिरप या शुगर जूस का या गन्ने के जूस का. सो हम कह सकते हैं कि जो फंगस इज द क्लासिकल एग्जाम्पल ऑफ द सेप्रोफिटिक कैटेगरी, एंड देयर इज द bacteria. One angiosperm is also come under the saprophytic category, that is known as monotrapa. Monotrapa, it known as Indian organ pipe, commonly known as Indian organ pipe. So, ये angiosperm में saprophytic nutrition पाया जाता है. दूसरी प्रकार की category में हम कह सकते हैं parasitic nutrition, means the organism depend on another organism for their food. जिस पे depend होता है उसे हम host कहते हैं. और जो ऑर्गेनिज्म भोजन होस्ट से प्राप्त करता है उसे मारता नहीं है. सो ऑर्गेनिज्म टेक द फूड फ्रॉम लिविंग ऑर्गेनिज्म विदाउट किलिंग देम. सो फेमस एग्जांपल इज एग्जांपल कुशकुटा. कुशकुटा इज नोन एज डोडर, और अमरवेल और आकाशवेल जो हमारे आसपास खेतों में देखा जाता है, पीले हल्के पीले कलर का होता है और ये पौधों से जुड़ के और वहां से अपना न्यूट्रिशन लेते हैं. ऑर्किड्स, टिक्स, माइट्स हुए, लाइस, जुए जो होते हैं, हेड लाइस एंड बॉडी लाइस, दो अलग अलग प्रकार के जुए होते हैं, वो इक्टोपैरासाइट होते हैं, शरीर के ऊपर पाए जाते हैं. ऐसे ही लीच, हिरुडनेरिया ग्रैनुलोसा इसका जूलॉजिकल नेम है, लीच सैंग्विवोरस होती है, शरीर से खून चूसती है किसी भी व्यक्ति से, और डेट इज नोन एज इक्टोपैरासाइट. देयर इज द राउंड वॉर्म, डेट इज नोन एज एस्केरिस लुम्ब्रिक्वाइडिस, कॉमन नेम इज राउंड वॉर्म. एस्केरिस इज इंडो पैरासाइट. मेरे आपके शरीर में अगर कहीं ना कहीं से अगर हम कंटेमिनेटेड फूड ले लें तो एस्केरिस के अगर एग पहुंच जाए तो हमारी बॉडी में फिर वो वहां पर एडल्ट डेवलप होने के बाद वो इंडो पैरासाइट के रूप में मेरे आपके शरीर में रहता है. टेप वॉर्म, डेट इज नोन एज फैसियोला हेपेटिका, पॉपुलरली नोन एज शीप. ऐसे ही आपने एक टीनिया सोलियम होता है, और डेट इज नोन एज एनदर इज टीनिया सेजाइनेटा. सो एक टेपवॉर्म को हम कहते हैं बीफ टेपवॉर्म, और एक को कहते हैं पोर्क टेपवॉर्म. एक और पैरासाइट होता है जो शीप में पाया जाता है, डेट इज नोन एज फैसियोला हेपेटिका, और वो
लीवर फ्लूक कहलाता है, कॉमनली नोन एज लीवर फ्लूक ऑफ शीप, शीप में वो पैरासाइट होता है। सो दीज आर द सम ऑफ द पैरासाइट ऑर्गेनिज्म, दे टेक द फूड और न्यूट्रिशन फ्रॉम द होस्ट विदाउट किलिंग देम। बट अनदर कैटेगरी इज होलोजोइक न्यूट्रिशन, सो इट इज फाउंड इन सम ऑर्गेनिज्म दैट ऑर्गेनिज्म टेक फूड डायरेक्टली एंड देन डाइजेस्ट एंड एब्जॉर्ब। फॉर एग्जाम्पल, पॉपुलर एग्जाम्पल है अमीबा। अमीबा डिड नॉट हैव द डेफिनेट शेप एंड अमीबा डू द प्रोसेस ऑफ होलोजोइक न्यूट्रिशन। इसे हिंदी में कहते जंतु संभोजी। पैरामीशियम स्लीपर एनिमल क्यूल कहलाता है, हमारी आपकी चप्पल के आकार का होता है। सो दैट इज आल्सो एग्जाम्पल ऑफ होलोजोइक न्यूट्रिशन। एंड बर्ड्स, फिशेज एंड समवाट ह्यूमन बीइंग आल्सो डू द होलोजोइक न्यूट्रिशन। सो हम और आप लोग होलोजोइक न्यूट्रिशन करते हैं, जिसमें हम डायरेक्टली फूड लेते हैं एंड देयर इज ए डेफिनेट, देयर इज ए क्लियर कट डाइजेस्टिव सिस्टम इज फाउंड इन दीज ऑर्गेनिज्म एंड बाय द हेल्प ऑफ डाइजेस्टिव सिस्टम फूड इज डाइजेस्टेड एंड यूज्ड बाय द बॉडी। सो दिस इज फॉर द टाइप ऑफ द न्यूट्रिशन इन द प्लांट। सो नाउ इफ अगर हम देखें प्लांट में न्यूट्रिशन की कैटेगरी को, अगर बात करें तो हम देखेंगे कि प्लांट में जो ग्रीन प्लांट होते हैं उनमें क्लोरोफिल पाया जाता है, और दुनिया में जितने भी ग्रीन प्लांट्स होते हैं जिनमें क्लोरोफिल होते हैं वो एक प्रोसेस करते हैं फोटोसिंथेसिस। सो अगर हम इसकी लिटरल मीनिंग देखें, फोटो मींस लाइट, फोटोन से फोटो शब्द लिया गया है जी। और सिंथेसिस मींस टू मेक समथिंग। सो लाइट की प्रेजेंस में और कार्बन डाइऑक्साइड और क्लोरोफिल को लेके ये पौधे, हरे भरे पौधे अपनी पत्तियों में भोजन को बनाते हैं और इस प्रोसेस को कहते हैं फोटोसिंथेसिस। सो फोटोसिंथेसिस इज द प्रोसेस बाय विच प्लांट प्रिपेयर फूड बाय यूजिंग कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर इन प्रेजेंस ऑफ सनलाइट एंड क्लोरोफिल। द फूड प्रिपेयर्ड इज कार्बोहाइड्रेट विच इज स्टोर्ड इन द फॉर्म ऑफ स्टार्च एंड ऑक्सीजन इज रिलीज्ड एज ए बाई प्रोडक्ट। एंड ऑक्सीजन वो जो रिलीज होती है फोटोसिंथेसिस में हम और आप लोग यूज करते हैं, और अगर ऑक्सीजन ना होती तो सोचिए मैं और आप अपने जीवन की कल्पना नहीं कर सकते। तो ये जो फोटोसिंथेसिस है वो सारे ग्रीन प्लांट करते हैं। समुद्र में आप जानते हो कि पूरी धरती पर लगभग 2/3 भाग समुद्र है, और समुद्र में जो एल्गी पाई जाती है, ग्रीन एल्गी, और वो दे आर द रिच सोर्स ऑफ द ऑक्सीजन लिबरेशन के लिए रिच सोर्स माने जाते। दे आल्सो डू द प्रोसेस ऑफ द फोटोसिंथेसिस एंड वी कैन राइट डाउन द इक्वेशन ऑफ द फोटोसिंथेसिस। बोर्ड एग्जाम में ये पूछा जाता है कि व्हाट, प्लीज राइट डाउन द इक्वेशन ऑफ द फोटोसिंथेसिस। सो 6 मॉलिक्यूल ऑफ CO2 व्हेन कंबाइंड विद 12 मॉलिक्यूल ऑफ H2O इन प्रेजेंस ऑफ सनलाइट एंड वाटर, सनलाइट एंड क्लोरोफिल। सो जब सनलाइट और क्लोरोफिल की प्रेजेंस में आप देख पा रहे होंगे, देयर इज फॉर्मेशन ऑफ द कार्बोहाइड्रेट दैट इज द C6H12O6, इट इज द फॉर्मूला ऑफ ग्लूकोज एंड 6H2O एंड 6 मॉलिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन दैट इज लिबरेटेड एज ए बाई प्रोडक्ट। सो एज पर एज द प्रोसेस ऑफ द फोटोसिंथेसिस इज कंसर्न, देयर आर द 3 स्टेप। फर्स्ट स्टेप इज द एब्जॉर्प्शन ऑफ द लाइट एनर्जी बाय द क्लोरोफिल। सो क्लोरोफिल मॉलिक्यूल इज फाउंड इन द लीफ। सो इन द राइट हैंड ऑफ द स्लाइड यू कैन सी द, वी कट द क्रॉस सेक्शन ऑफ द लीफ एंड सी विद द हेल्प ऑफ द गुड माइक्रोस्कोप, कंपाउंड माइक्रोस्कोप। सो देन वी विल बी एबल टू सी दैट द ग्राउंड सबस्टेंस ऑफ लीफ इज नोन एज मेसोफिल। एंड इन द मेसोफिल देखेंगे कि जो अपर लेयर है लीफ की, जो सेक्शन में, दैट इज वैक्सी क्यूटिकल, और उसके बाद देयर इज अपर एपिडर्मिस एज वेल एज देयर इज ए लोअर एपिडर्मिस, और इन बिटवीन अपर एंड लोअर एपिडर्मिस देयर आर सम लूजली अरेंज सेल्स आर फाउंड एंड दीज सेल्स हैव द क्लोरोप्लास्ट एंड इन बिटवीन द सेल्स देयर आर सो मैनी ऑफ द एयर स्पेसिस। एंड एट द लोअर एपिडर्मिस देयर आर लॉट ऑफ नंबर ऑफ द स्टोमेटा और आर फाउंड एंड स्टोमेटा हेल्प इन द गैसियस एक्सचेंज। सो फर्स्ट स्टेप इज एब्जॉर्प्शन ऑफ द लाइट एनर्जी बाई क्लोरोफिल। सेकेंड स्टेप इज कन्वर्जन ऑफ द लाइट एनर्जी टू केमिकल एनर्जी एंड स्प्लिटिंग ऑफ वाटर मॉलिक्यूल इन टू द हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन। सो वी नो दैट वाटर
formula of the water is H2O. So when H2O is splitted, then the hydrogen and oxygen. So oxygen, it is splitted into hydrogen and oxygen is liberated. जी. And reduction of the carbon dioxide to carbohydrates. तो यानी हम ये कह सकते हैं कि जब फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया हो रही होती है तो ये सारी मुख्य घटनाएं घटित होती हैं जिनका आपने ब्यौरा दिया. यस. तो ये ये हमें सिर्फ समुद्री जीवों में या समुद्र में देखने के लिए मिलता है या हम अपने जो ऐसा प्लेन एरिया है वहां पर भी देख सकते हैं, वहां पर भी ऐसा होता है? सारे ग्रीन प्लांट जो धरती पे पाए जा रहे हैं जी उनमें होता ही है. और जो आपने अभी बताया कि समुद्र में पाए जाने वाली जो एल्गी होती हैं जी उनमें भी फोटोसिंथेसिस पाया जाता है. बल्कि मैं कहूँ कि क्योंकि धरती पे बहुत बड़ा हिस्सा पानी से ढका हुआ है बिल्कुल. और पानी में एल्गी बहुत रिच अमाउंट में पाए जाते हैं. सो वहां पर फोटोसिंथेसिस की घटना के बाद वो ऑक्सीजन लिबरेट करते हैं और बहुत कुछ ऑक्सीजन एटमॉस्फेयर से और प्लांट से जो ऑक्सीजन निकलती है वो पानी में घुलती है और जो एक्वाटिक एनिमल है, पानी में रहने वाले एनिमल हैं, उनके जीवन का भी आधार बनती है. अच्छा. तो ये आप देख पा रहे होंगे. सो जो सबसे महत्वपूर्ण बात है दैट इज द क्लोरोफिल. बिकॉज इट इज द क्लोरो मीन्स होता है ग्रीन. इट इज द ग्रीन पिगमेंट विच इज द कहते हैं मास्टर मॉलिक्यूल बिहाइंड द क्लोरोफिल. So if we observe a cross section of the leaf under microscope, then we will able to see some structures like these structures, and inside the leaf there are chlorophyll molecules are found. So student may also draw such type of diagram and practice them because usually on the lower surface there are stoma are found. Stoma is the singular. Agar ek stoma hoga to stoma, or there are so many of stomata if found, then they are word used as stomata. So aap dekh pa rahe honge there is two type of the cell. One is known as palisade, takiya ke tarah hote hain ye, or compactly arranged, or there is the loose cells that are known as spongy mesophyll. And mesophyll is known as ground substance of the leaf. Okay. And since chlorophyll is found in the plant cell, so if we observe the plant cell, so the central part of the plant cell is filled with vacuole. So large vacuole is found in the plant cell, and about 80-90% part of the cell is occupied by the vacuole, and nucleus is found toward the eccentric position. And there is a double membrane organelle that is known as plastid are found, and plastid one type of plastid that is green in color that is known as chloroplast. And inside the chloroplast, if we study the chloroplast with the help of the electron microscope, then we will able to see that chlorophyll molecules. So chlorophyll molecule is the most important molecule, and this is another diagram showing the structure of the chlorophyll molecule. So you will be able to see the chloroplast is a double membrane bound organelle. There is a outer membrane, there is the inner membrane, and the ground substance is known as stoma. And inside the stoma there are the inner membrane by folding form the various structures known as granum and stacks of the actually granum is formed by the stacks of the thylakoid. एक सिक्कों की तरह जैसे हम एक के ऊपर एक सिक्के रखते जाएं पांच रुपए की या दस दस रुपए की एक के ऊपर एक, इस प्रकार से एक पूरी एक स्ट्रक्चर बन जाती है, that is known as granum. And आप देख पा रहे होंगे कि there is a structure known as lamella, or lamella connect the various thylakoid to each other, and this is the structure of the chloroplast. So students should know this structure. And one more structure should also draw by the student, that is known as stomata. So stomata are tiny pores that are very small in size, and these small pore like structure are found on the leaves.
through which exchange of gaseous substance takes place. So stoma means, अगर हम देखें literal meaning देखें stoma की, तो stoma means mouth. So each stoma is looks like a mouth, जैसे हमारा आपका mouth की तरह हो, लेकिन ये it is guided by, it is surrounded by a pair of the guard cell, and guard cell control the opening and closing of the stomatal pore. So ये guard cell होती हैं कि ये control करती कब stomata बंद होगा, कब खुलेगा. So जब पानी, जब सराउंडिंग सेल से, दैट इज सब्सिडियरी सेल से पानी गार्ड सेल में एंटर कर जाता है, जिसे हम कहते हैं टारगेट कंडीशन, अर्थात स्वेल हो जाती हैं, अर्थात गार्ड सेल बिकम स्वेल, अर्थात दे बिकम टारगेट, एंड द स्टोमेटा बिकम ओपन. सो व्हेन स्टोमेटा ओपन्स, व्हेन द वाटर एंटर्स फ्रॉम द सराउंडिंग सेल, सब्सिडियरी सेल, इनटू द गार्ड सेल, so the guard cell become target and stomatal pore open. When the water is lost by the guard cell to the subsidiary cell or surrounding cell, or it evaporate by the process of transpiration, so when there is the deficiency of the water in the cell, so the guard cell becomes shrink and the stomatal pore close. So this is the mechanism of the opening and closing of the stomata. And it is a very fascinating phenomenon found in the plant. Mm-hmm. When should the guard cell open? When the stomata should open? So when the guard cell become target, as soon as the guard cell become target, the stomata open. And when the guard cell become flaccid, means there is the loss of the water from guard cell. So guard cell become shrink and the stomatal pore closed. So a whole process of loss of the water in the form of the vapor from the aerial surface of the plant, especially from the leaves, it is known as transpiration. And so, these stomata are found over the leaves. जैसे so, हमने आपने यहाँ पर सेल के बारे में बताया कि हमारे माउथ की तरह होता है, वहाँ पर ड्रिंकिंग भी हो रही है और ईटिंग भी हो रही है, तो इसके लिए कोई टेक्निकल टर्म भी यूज होता है? अभी हम लोग आगे अभी देखेंगे, अभी हम आपको बताएंगे कि कुछ जैसे हमारे सिंपलर एनिमल जैसे अमीबा है, तो ये स्यूडोपोडिया की मदद से, और इसमें ये क्लियर कट मैकेनिज्म होती है, और ये भोजन को लेता है, जिसे हम कहते हैं सेल ईटिंग, इसे हम कहते हैं फैगोसाइटोसिस. सो फैगोसाइटोसिस, फर्स्ट ऑफ ऑल दिस टर्म वाज गिवन बाई मेटेनकॉक, इन्होंने सबसे पहले बताया था. तो फेगोसाइटोसिस इज नोन एज सेल ईटिंग. सो सम ऑर्गेनिज्म शो द फेगोसाइटोसिस एज वेल एज देयर इज ए ड्रिंकिंग ऑफ द सब्सटेंस और लिक्विड सब्सटेंस विद लिक्विड बीइंग टेकन बाय द सेल. सो इट इज नोन एज सेल ड्रिंकिंग और इट इज नोन एज पिनोसाइटोसिस. बट हियर फेगोसाइटोसिस एंड पिनोसाइटोसिस कैन नॉट बी डिस्कस इन टर्म ऑफ द stomata. Stomata, there is a different process, loss of the water from the stomatal pore or from the aerial surface of the leaf with the help of stomata. This process is known as transpiration. Hindi में हम इसे वाष्पोत्सर्जन कहते हैं. जब आपने देखा होगा कि जब गर्मियों में 12 एक बजे आपने देखा होगा कि हमारे गमले की पत्तियां मुरझा जाती हैं मई जून में. जी बिल्कुल. तो वो इसलिए होता है कि बाहर बहुत ज्यादा तापमान होता है. देयर इज द वेरी हॉट सीजन और ड्राई सीजन. तो टेम्परेचर ज्यादा होने का कारण गार्ड सेल लॉस, गार्ड सेल में जो पानी होता है वो बाहर निकल आता है और स्टोमेटल पोर के थ्रू वेपर के रूप में उड़ जाता है. जी, जी. जिसकी वजह से पानी की कमी होती है और एक प्रकार की विल्टिंग हो जाती है, जो कि टेम्परेरी विल्टिंग. और शाम को हम लोग जैसे ही पानी डाल देते हैं गमले में, तो फिर पानी एब्जॉर्ब कर लेती है, सेल के अंदर पर्याप्त रूप से पानी हो जाता है, जो टेम्परेरी विल्टिंग हमारी खत्म हो जाती है. जी, जी. तो आप सवाल उठता होगा बच्चों के मन में जी. कि जो फोटोसिंथेसिस की जो घटना होती है, इस फोटोसिंथेसिस की घटना के दौरान क्या क्या चीजों की जरूरत होती है. तो जैसा कि अभी हमारे बच्चों ने अभी देखा होगा, मैंने उनको अभी बताया था कि देखिए एक इक्वेशन आपको याद रखना है. उस इक्वेशन में 6 मॉलिक्यूल ऑफ CO2 दैट इज कार्बन डाइऑक्साइड when combined with 12 molecule of H2O in presence of sunlight and chlorophyll, so there is formation of the C6H12O6, that is the formula of glucose. It is a type of
monosaccharide, that is carbohydrate, and 6 molecule of H2O and 6 molecule of oxygen is released. So, अगर हम देखें तो क्लोरोफिल ही होता है बहुत महत्वपूर्ण, और हम क्लोरोफिल की अगर स्ट्रक्चर को, क्लोरोफिल को अब हम देखें कि क्लोरोफिल कैसे जरूरी होता है प्लांट में. इसके लिए आप सबके घरों में मनी प्लांट लगा रहता, मनी प्लांट की जो पत्तियां होती हैं वो वेराइगेटेड होती हैं, चितकबरी होती हैं, कहीं ग्रीन होती हैं और कहीं कहीं पीलापन होता है. जी, बिल्कुल. ऐसे ही हम सब अपने घरों में क्रोटन प्लांट लगाते हैं, क्रोटन प्लांट वेराइगेटेड लीफ रखता है. तो देयर इज ए वेरिएशन इन द कलर इन द क्रोटन प्लांट एंड मनी प्लांट. सो यू कैन टेक द मनी प्लांट लीफ और क्रोटन लीफ प्लांट लीफ. और हम क्या करेंगे, जब लीफ लेने के पहले उस पूरे प्लांट को हम डार्क रूम में रख देंगे 3 दिन के लिए. सो देयर विल बी द नो लाइट. सो इफ देयर विल बी द नो लाइट, सो वी विल बी एबल टू अंडरस्टैंड देयर विल बी द नो फोटोसिंथेसिस एंड स्टार्च जो पहले के बना हुआ था भोजन वो यूज्ड हो जाएगा प्लांट में और नया भोजन नहीं बनेगा. तो 3 दिन तक हम अंधेरे कमरे में प्लांट को रख देंगे और उसके बाद then keep it in sunlight for 6 hours, 6 घंटे के लिए फिर हम इसको sunlight में रखेंगे. then take a leaf from the plant and mark the green area, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे जो स्लाइड में जो ग्रीन एरिया है उनको मार्क कर देंगे हम, ग्रीन एरिया ऑफ द लीफ ऑन ए शीट ऑफ पेपर. ओके. और उसके बाद डिप करेंगे लीफ को बॉइलिंग वाटर में टू मेक इट सॉफ्ट. देन जब बॉयल हो जाएगी लीप अच्छे से, एक बीकर में गर्म पानी में बॉयल कर लेंगे खूब अच्छे से बॉयल्ड वाटर में. जब सॉफ्ट हो जाएगी तो हम उसको डिप कर देंगे एल्कोहल में, और एल्कोहल में जब हम डालेंगे तो एल्कोहल में डिप कर देंगे. इसके बाद हम वाटर बाथ बनाएंगे, एक बड़ा बीकर लेंगे उसमें पानी गर्म कर देंगे, उसमें छोटा बीकर रख लेंगे और उसमें एल्कोहल रख के और उसमें हम जो लीप थी डिप की हुई पहले की लीप उसको हम एल्कोहल में डालेंगे और हीट करेंगे डायरेक्टली. अगर हम एल्कोहल को हीट करेंगे तो एल्कोहल इनफ्लेमेबल होता है, आग पकड़ सकता है. इनडायरेक्ट वे से हम पहले पानी को गर्म करेंगे और फिर दूसरे बीकर जो उसमें हमने पानी वाले बीकर में रखा है उसको हमें एल्कोहल होगा और एल्कोहल को हम गर्म करेंगे. उसमें फिर जो पानी में उबाली हुई पत्ती थी उसको फिर हम उसमें उबालेंगे तो हम देखेंगे कि जो क्लोरोफिल था लीफ में वो जाके एल्कोहल में आ जाएगा, एल्कोहल में वो डिजॉल्व हो जाएगा और जो पत्ती थी वो डीकोलराइज हो जाएगी, कलरलेस हो जाएगी. और इस प्रकार से यहाँ पर एल्कोहल का काम हुआ कि उसने जितना भी पत्ती के अंदर क्लोरोफिल था उसको निकाल लिया, उसको रिमूव कर दिया. इसके बाद हम उस पत्ती को निकालेंगे, देन वॉश द लीफ इन वाटर एंड डिप इन द डाइल्यूट आयोडीन सॉल्यूशन. इसके बाद जब आयोडीन सॉल्यूशन में हम डिप करेंगे, आयोडीन सॉल्यूशन में जैसे ही हम करेंगे तो जहां जहां पर ग्रीन पार्ट होगा, जहां पर ग्रीन पार्ट होगा तो वहां फोटोसिंथेसिस हुआ होगा, फोटोसिंथेसिस हुआ होगा तो आप समझ सकते हैं कि वहां भोजन बना होगा, तो वहां स्टार्च होगा. तो स्टार्च जैसे ही आयोडीन के कॉन्टेक्ट में आएगा तो वहां पे ब्लू कलर होगा. इस चीज से पता चलेगी कि जहां जहां आप ग्रीन कलर देख रहे हैं पत्ती में, वहां वहां आपको आयोडीन से जब ट्रीट करेंगे पत्ती को लेके आयोडीन में डालेंगे जैसे ही, तो वहां पर ब्लू कलर देखने को मिलेगा. सो ये एक टेस्ट है जिसके द्वारा हम पता कर सकते हैं कि क्लोरोफिल इज नेसेसरी फॉर द फोटोसिंथेसिस. सिमिलरली एक एक्टिविटी और कर सकते जो बच्चों की एनसीईआरटी बुक में दी हुई है जी. ये बेल जार एक्सपेरिमेंट है और इस बेल जार एक्सपेरिमेंट के द्वारा हम प्रूव कर सकते हैं. इसमें हम 2 पॉटेड प्लांट ले लेंगे सेम साइज के, और कोई भी ले सकते हैं, गुलाब का पौधा ले सकते हैं, आपके आसपास जो भी पौधा हो जो सजावटी उसको लेंगे और उसको हम डार्क रूम में रख देंगे 3 दिन के लिए. तो वही कहानी होगी, जब 3 दिन के लिए रख देंगे तो उससे जो स्टार्च पहले से बना होगा इसका जो फूड होगा तो वो कंज्यूम हो जाएगा. देन कीप द प्लांट ऑन सेपरेट ग्लास प्लेट लाइक वाइज इन द स्लाइड यू विल बी एबल टू सीन. सो इस प्रकार से हम रखेंगे और उसके बाद आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर पोटेशियम हाइड्रोक्साइड यहाँ पर देख रहे होंगे रख दिया एक छोटी सी प्लेट में. तो पोटेशियम हाइड्रोक्साइड KOH को कहते हैं. तो KOH के अंदर एक प्रॉपर्टी होती है कि अगर इस बेल जार के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड होगी तो ये एब्जॉर्ब कर लेगा. तो वाज ग्लास कंटेनिंग पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, और इस प्रकार से ये ऐसे हमने सेटअप किया और इसको वैसलीन जेली से इसकी जो बॉटम है इसको सील कर देंगे. इस प्रकार से हम दोनों प्लांट को हम कवर कर देंगे, कवर बोथ द प्लांट विद बेल जार
एक में हमने पोटेशियम हाइड्रोक्साइड रखा, दूसरे में नहीं रखा, देख पा रहे होंगे बच्चे हमारे। तो इसके बाद कीप द प्लांट इन सनलाइट फॉर 3 आवर, इसके बाद हम उसको 2 घंटे के 3 घंटे के लिए सनलाइट में रखेंगे। उसके बाद उसमें से पत्ती लेंगे प्रत्येक प्लांट से, एक उस प्लांट से जिसमें हमने एक पोटेशियम हाइड्रोक्साइड भी बगल में रखा था और दूसरे बेल जार वाले में जिसमें पोटेशियम हाइड्रोक्साइड नहीं था। तो बच्चों आप समझ पा रहे होंगे कि जहां हमने पोटेशियम हाइड्रोक्साइड रखा था तो वहां पर जितनी भी कार्बन डाइऑक्साइड होगी उस बेल जार के अंदर, पहले वाले में, ए वाले में देख रहे होंगे, तो वहां कार्बन डाइऑक्साइड नहीं मिल पाई होगी उसको, क्योंकि KOH ने कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब कर लिया होगा। सो देयर इज नो CO2 अवेलेबल। सो आप जानते हो कि वहां पर अब क्या होगा, आपसे अभी हम पूछने जा रहे कि अगर फोटोसिंथेसिस के लिए हमें क्या क्या चाहिए। हमें एक क्लोरोफिल चाहिए, क्लोरोफिल पत्तियों में है ही ऑलरेडी। CO2 चाहिए, लेकिन CO2 को हमने यहाँ पर पहले वाले डायग्राम में गायब कर दिया विद द हेल्प ऑफ पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। तो जितना भी CO2 था वो नहीं मिल रहा, तो प्लांट को CO2 नहीं मिलेगा। तो ए वाले डायग्राम में आप देखोगे कि यहाँ पर फोटोसिंथेसिस नहीं होगा, क्यों? क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड नहीं मिला। लेकिन बी वाले डायग्राम में आप देख पा रहे होगे कि यहाँ पर KOH नहीं रखा, तो इसमें फोटोसिंथेसिस निश्चित ही हो जाएगा। और इसमें चूंकि सनलाइट में हमने रखा है तो सनलाइट गिर रही, CO2 है ही उसमें, तो इसके आधार पर फोटोसिंथेसिस होगा। तो इस प्रकार से हम एक एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करके दिखा सकते हैं, बता सकते हैं कि देखिए किस प्रकार से द लीफ ऑफ द प्लांट केप्ट इन द जार कंटेनिंग ऑफ पोटेशियम हाइड्रोक्साइड डज नॉट शो द प्रेजेंस ऑफ द स्टार्च। हम ठीक वैसा ही एक्सपेरिमेंट कर सकते, उस पत्ती को लेंगे, फिर हम उबालेंगे, फिर हम उसके साथ वाटर बाथ पर रख के फिर एल्कोहल में उसको हम उबालेंगे, और इसके बाद फिर आयोडीन से हम जब ट्रीटमेंट करेंगे तो जिस प्लांट की पत्ती हमने सनलाइट में रखी है लेकिन KOH नहीं है, तो वहाँ स्टार्च बनेगा अर्थात ब्लू कलर मिलेगा। और जिस पत्ती में हमें चूंकि KOH की हमने एक छोटी सी प्लेट रखी हुई है उसमें से चूंकि CO2 नहीं है तो उसमें हमें नहीं मिलेगा स्टार्च फॉर्मेशन। से इससे हमें पता चल गया कि कार्बन डाइऑक्साइड भी बहुत जरूरी है फॉर द फोटोसिंथेसिस। जी अब हम आपको कुछ जीवधारियों में, कुछ एनिमल में न्यूट्रिशन बताएं। तो देयर इज ए क्लासिकल एग्जांपल ऑफ अमीबा। अमीबा सो द होलोजोइक टाइप ऑफ न्यूट्रिशन। सो अमीबा लिव्स इन द वाटर, इट डिड नॉट हैव द डेफिनेट शेप, इट टेक्स वाटर, सॉरी अमीबा सिंस लिव इन वाटर एंड टेक्स द फूड बाई फॉर्मिंग फिंगर लाइक प्रोजेक्शन लाइक नोन एज स्यूडोपोडिया। सो द वर्ड स्यूडो मीन्स फॉल्स, पोडिया मीन्स the feet, so they looks like feet but they are not true feet, so known as pseudopodia. And with the help of the pseudopodia, like you will be able to see in the slide, the pseudopodia. So pseudopodia aap dekh rahe honge, this is the amoeba. So when amoeba in the surrounding get the any food, so the pseudopodia gets around that food and engulf them and surround with the food web. The food particle is surrounded by the food vacuole. So, in this way, we can say this type of nutrition is known as holozoic type of nutrition, and pseudopodia help in the process of this nutrition. And the food vacuole enclose the food, and the food vacuole passes through the cytoplasm, digestion, absorption, and assimilation takes place. And when the food vacuole open to outside, ingestion of the undigested food substance takes place. So the first step is the ingestion, second step is the digestion, third step is the absorption, fourth step is the assimilation, and five step is the ejection of the undigested substance. So this is the whole story of the nutrition in amoeba, and nutrition in amoeba takes place by the method of the holozoic nutrition, jantu sambhoji nutrition. So our students are waiting for the nutrition in human being. Which type of nutrition is found in the human being? So nutrition in human being takes place in the digestive system. So there is a definite digestive system found in our body. And this digestive system starts from the mouth, so in the form of alimentary canal. So there is the alimentary canal in our body, and alimentary canal opens through the mouth and the ending through the anus. So
the main organ of digestive system are mouth, by which we take the food, that is known as ingestion. There is a food pipe that is known as esophagus. There is a stomach, like you will be able to see in the diagram. There is a small intestine, there is large intestine, and the last part of the alimentary canal is known as anus. So the so with these organs, some main glands are also helping in the digestion, like लार वाली ग्रंथियां जिन्हें हम सेलिवरी ग्लैंड कहते हैं, जिनसे सेलाइवा निकलती है. हर हेल्दी इंडिविजुअल में पूरे दिन में लगभग 1.5 लीटर के आसपास सेलाइवा सिक्रीट होती है, जिसकी वजह से माउथ मॉइस्चर रहता है और ये भोजन के भी पचाने में मदद करती. देयर इज द गैस्ट्रिक ग्लैंड. गैस्ट्रिक ग्लैंड वो ग्लैंड होती है जो भोजन को डाइजेस्ट करने में मदद करती. देयर इज वन ऑफ द मेजर ऑर्गन दैट इज ए लार्जेस्ट ग्लैंड इन अवर बॉडी दैट इज नोन एज लीवर. There is a sweet bread that is known as pancreas, and there are the intestinal glands. So intestinal glands together with pancreas, liver, gastric gland and salivary gland, these glands help in the digestion of the human being. So as you will be able to see, this is the classical diagram of the human alimentary canal, and every student should practice this diagram and know each and every organ of the alimentary canal. So our digestion is start from the mouth. So in our mouth, the food is taken by the process of ingestion, and food is chewed with the by the help of the teeth. So in our mouth, there are teeth are found. So you will be able to see these are the teeth, and there is a muscular and labile structure that is known as tongue. So this is the tongue. So tongue is found in the mouth, and mouth ke saath aap dekh pa rahe honge there are teeth. So teeth are arranged in a definite pattern, and this pattern is known as dentition. So this is known as dentition, and human dentition human teeth are found in a clear cut order. There are four type of the teeth. One is known as incisor. Second one is known as canine. Third one is known as premolar, and fourth one is known as molar. So these are the incisor. मेरी और आपकी सुंदरता जो जिन्हें हम चीक टीथ कहते हैं, these are known as incisor. ये incisor हैं, ये कुतायने के काम आते हैं. चूहों में ज्यादा डेवलप होते हैं. ये कुतायने के काम आते हैं. कोई चीज कुतायनी होती है तो इसकी मदद से ले सकते हैं, और सुंदरता भी हमारी आपकी इन्हीं से होती है. दीज आर इंसीजर. देयर आर कैनाइन. कैनाइन जो कार्निवोरस एनिमल होते हैं, जैसे डॉग हो गए या फिर लायन हो गए, इनमें ये साइड वाले टीथ होते हैं. ये बहुत डेवलप्ड होते हैं, जिसकी वजह से टीथ से फाड़ते हैं. और प्री मोलर, मोलर के द्वारा हम भोजन को चबाते हैं. तो हम और आप भोजन लेते हैं और इस भोजन को हम और आप चबाते हैं विद द हेल्प ऑफ दी टीथ. एंड भोजन को चबाने के साथ साथ सेलिवरी ग्लैंड जो होती हैं वो सेलाइवा मिलाती हैं, और सेलाइवा में एक एंजाइम पाया जाता है जिसे हम कहते हैं सेलिवरी एमाइलेज. सेलिवरी एमाइलेज का काम होता है कि हमारे भोजन में जो स्टार्च है उसको वो तब्दील कर देती है स्मॉलर कंपाउंड में. तो स्टार्च इज कन्वर्टेड इन टू द शुगर, सिंपल शुगर. एंड सो सेलिवरी एमाइलेज इज ऑल्सो नोन एज डायस्टेज. So starch is converted into the sugar, or it's converted into the maltose. The food then passes through the esophagus. So here is the esophagus that is known as food pipe, and the food passes into the stomach. So when the food passes into the stomach and food reaches in the stomach, so our gastric gland, jo stomach ke andar ki jo gland hai, these gland came in the action, and these gland produces the gastric juice, which contain the enzyme known as pepsin, and pepsin is found in the inactive form known as pepsinogen. Agar enzyme inactive form mein paaye jaate hain unhe hum kehte hain zymogen. So pepsin paaya jata hai inactive form mein, aur jaise jab food pahunchta hai aur phir iske baad usko jab signal milta hai to pepsinogen convert hota hai pepsin mein. So pepsin is found in inactive form that is known as zymogen and pepsinogen, and there is the hydrochloric acid HCl जो हम और आप केमिस्ट्री के प्रयोगशाला में उपयोग करते हैं, एंड देयर इज म्यूकस. पेप्सिन ब्रेक डाउन करता है प्रोटीन को, एंड वी ऑल नो दैट प्रोटीन इज मेड अप ऑफ वेरियस अमीनो एसिड.
सो प्रोटीन एज ब्रेक डाउन इनटू द अमीनो एसिड, हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो मेरे आपके स्टोमक में पाया जाता है, आपने हमने एसिडिटी का अनुभव किया होगा, सो एसिडिटी के बिहाइंड यही होता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड। हाइड्रोक्लोरिक एसिड मेक्स द मीडियम एसिडिक, सो स्टोमक के जो एंजाइम है वो एसिडिक मीडियम में अच्छे से काम करते हैं, सो इसके लिए स्टोमक में एसिडिक मीडियम बनाने के लिए HCl का काम होता है। और इसके अलावा अगर ये हमें और आपको बचाता भी है, अगर कोई इस प्रकार के अनवांटेड सब्सटेंस भी पहुंच गए तो स्टोमक में HCl उनको डिग्रेड कर देता है, उनको डाइजेस्ट कर देता है। म्यूकस जो हमारे स्टोमक में पाई जाती है वो हमारे स्टोमक की दीवार को बचाती है HCl से, क्योंकि HCl एक स्ट्रॉन्ग एसिड है, उससे हमारे स्टोमक की दीवार भी ना अगर पच जाए, हमारा डाइजेस्ट ना हो जाए, तो उसको म्यूकस बचाती। उसके बाद जब भोजन प्रोटीन का डाइजेशन स्टोमक में होता है और फिर इसके बाद भोजन जब प्रोटीन टूट जाती है अमीनो एसिड में, तो इसके बाद भोजन पहुंचता है हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन में, और स्मॉल इंटेस्टाइन को बच्चों कहते हैं ड्यूडेनम। ड्यूडेनम, तो स्मॉल इंटेस्टाइन में वैसे ड्यूडेनम पहला भाग होता है, और ड्यूडेनम में जब फूड पहुंचता है तो वहां पर लीवर से एक ओपनिंग आती है और पेंक्रियाटिक जूस भी आता है, और जो पेंक्रियास से आता है तो पेंक्रियास से निकला हुआ पेंक्रियाटिक जूस, और लीवर से जो बाइल आता है जो कि फैट के डाइजेशन में मदद करता है, सो बाइल जाके मदद करता है फैट को स्मॉलर ग्लोब्यूल में तोड़ने में, और पेंक्रियाटिक जूस कंटेन द एंजाइम ट्रिप्सिन एंड लाइपेज। ट्रिप्सिन ब्रेक डाउन प्रोटीन एंड लाइपेज, एंड लाइपेज ब्रेक डाउन फैट। सो ट्रिप्सिन प्रोटीन को, फिर जो भी अमीनो एसिड है उनको कैप्टॉन प्रोटीएज जो स्मॉलर मॉलिक्यूल में तोड़ देता, और लाइपेज एंजाइम लिपिड पे काम करता है, फैट को डाइजेस्ट करता है। और जो इंटेस्टाइन के जो एंजाइम होते हैं ये यूजुअली काम करते हैं बेसिक मीडियम में, मतलब यहाँ पर पीएच 7 से ज्यादा होना चाहिए। तो स्मॉल इंटेस्टाइन में अगर बच्चे जाने, ग्लैंड ऑफ द वॉल ऑफ द स्मॉल इंटेस्टाइन प्रोड्यूसेस इंटेस्टाइनल जूस। जी जी सुशील जी, मैं यहाँ पर आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा कि 3 या 4 मिनट का समय हमारे पास सिर्फ रह गया है, और एक प्रश्न आया है, वो ये पूछ रहे हैं आनंद का ये सवाल है कि जैसे आपने इक्वेशन बताई थी फोटोसिंथेसिस की, तो क्या कोई हमारे जो दांत होते हैं उनका भी कोई डेंटल फॉर्मूला होता है? यस, सो इसे हम कहते हैं डेंटल फॉर्मूला, और ये जो दांत होते हैं हमारे, इनका एक क्लियर कट पैटर्न होता है, और इसमें इंसीजर, कैनाइन, प्रीमोलर और मोलर होते हैं, और ICPM कहते हैं, सो आई फॉर इंसीजर, सी फॉर कैनाइन, पी फॉर प्रीमोलर एंड एम फॉर मोलर, सो 2, 1, 3, 2। तो ऊपर के जो हमारा हाफ हुआ उसके आधे दांत को अगर हम करें तो 2 हो गए इंसीजर, 1 हो गया कैनाइन, 2, 1, 3, 2 और 3 और 2। तो ये ऐसे अगर हम 2, 1, 3, 2 तो ये ऐसे अगर जोड़े तो 2 + 1, 3 और 3, 6 और 2, 8। तो 8 इस तरफ के दांत हुए और 8 इस तरफ के, तो ऊपर के पूरे जबड़े के हो गए 16 दांत, नीचे के जबड़े के हो गए 16, तो टोटल 32 टीथ पाए जाते हैं। जी, तो 2 इंसीजर 1 कैनाइन 3 प्रीमोलर एंड 2 मोलर, सो दिस इज द डेंटल फॉर्मूला 2, 1, 3, 2। ये बहुत आसान तरीके से बता दिया आपने, बहुत ICPM तो याद करना भी बहुत आसान रहेगा ये। जी सर जी, तो स्मॉल इंटेस्टाइन में आपने हमने देखा होगा कि जो जूस सिक्रीट होता है उसे इंटेस्टाइनल जूस कहते हैं, और इंटेस्टाइनल जूस कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज तब्दील कर देता है। ग्लूकोज सिंपल शुगर होती है, ब्लड शुगर होती है, ये ब्लड में सीधे पहुंच जाती है, एब्जॉर्ब कर लेती है। जब मुझे और आपको एनर्जी की जरूरत होती तो हम लोग ग्लूकोन दे देते हैं इन द फॉर्म ऑफ वेरियस जो ग्लूकोन के सिरप आते हैं आजकल, ग्लूकोन डी या अलग अलग कंपनियों के। तो फैट को हम फैटी एसिड एंड ग्लिसरॉल में तोड़ देते हैं, प्रोटीन को अमीनो एसिड में टूट जाता है स्मॉल इंटेस्टाइन में, और वॉल ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन पे पतली पतली सेवरल फिंगर लाइक प्रोजेक्शन पाई जाती विलाई। कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है व्हाट इज द फंक्शन ऑफ विलाई, सिंगुलर कहते विलस, बहुत सारी कहलाती विलाई। विलाई का काम होता है सरफेस एरिया इंक्रीज हो जाता है इंटेस्टाइन में, जिसकी वजह से जो डाइजेस्ट हो गया है भोजन इसको इंटेस्टाइन में एब्जॉर्ब कर देती है, तो ज्यादा सरफेस एरिया मिल जाता है, तो इससे विलाई इंक्रीज करता है सरफेस एरिया फॉर एब्जॉर्प्शन ऑफ द डाइजेस्टेड फूड, और डाइजेस्टेड फूड इज एब्जॉर्ब बाय द ब्लड एंड ट्रांसपोर्टेड टू द सेल्स इन द बॉडी, और जो अनडाइजेस्टेड फूड है वो पास हो जाता है लार्ज इंटेस्टाइन में पहुंचता है। लार्ज इंटेस्टाइन में
कुछ नहीं होता है, ज्यादा कुछ डाइजेशन नहीं होता, सिर्फ वाटर का एब्जॉर्प्शन होता है और अनडाइजेस्टेड फूड हमारे शरीर से बाहर निकल जाता है। तो हमारे बच्चों को ये जानना जरूरी है कि हम भोजन लेते हैं स्टोमक में होता हुआ, फिर हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन और फिर लार्ज इंटेस्टाइन में, और इस प्रकार से अनडाइजेस्टेड पार्ट हम बाहर निकाल देते हैं। हमारे बच्चों को लिए मैं जाते जाते एक मैसेज देना चाहूंगा, क्योंकि इसी चैप्टर से जुड़ा हुआ है। हम और आप लोग, हमारे बच्चे बहुत सारे स्वीटनर खाते हैं, मीठी चीजें खाते हैं, उसकी वजह से उनके दांत खराब हो जाते हैं। देखिए मैं कुछ दांत आपके सामने रखे हूँ, देखिए ये दांत खराब हो गए हैं, यहाँ देख रहे होंगे यहाँ कीड़ा लग गए हैं, है ना, जैसे हम आम भाषा में कीड़ा कहते हैं, एक्चुअली ये डेंटल कैरीज कहा जाता है। ये दांत है, इसमें दांत में देखिए ब्लड सप्लाई आपको सीधे क्लियर कट दिखाई दे रही होगी, देयर इज ए क्लियर कट ब्लड सप्लाई, बट यहाँ दांत में देखिए देयर इज ए डेंटल कैरीज। तो क्या होता है कि हम और आप लोग मीठी मीठी चीजें जब खा लेते हैं और खाने के बाद अपने दांतों को साफ नहीं करते हैं, तो जब हम अपने दांतों को साफ नहीं करते हैं तो आप जान के बड़ी हैरानी होगी कि हमारे दांत में हमारे शरीर का सबसे हार्डेस्ट सब्सटेंस पाया जाता है जिसे कहते हैं एनेमल, और ये अपने हमारी बॉडी का सबसे हार्डेस्ट सब्सटेंस है, और उसके नीचे होता है डेंटाइन, दांत के अगर हम स्ट्रक्चर देखें, और इसके बाद फिर यहाँ पर रूट्स होती हैं दांत की, जो यहाँ पर ब्लड सप्लाई है। तो अगर कोई चॉकलेट खा के या मीठी चीजें खा के सो गए या अच्छे दांतों को आपको सुबह शाम साफ नहीं कर रहे, तो आपके मुंह में जब सुगरी सब्सटेंस शुगर रिच सब्सटेंस रहेगा, देन बैक्टीरिया एक्टिंग ऑन शुगर प्रोड्यूसेस द एसिड दैट सॉफ्टन और डीमिनरलाइज द एनेमल, क्योंकि एनेमल इज मेड बाय मेनी मिनरल्स इनऑर्गेनिक सब्सटेंस, इट इज द हार्डेस्ट सब्सटेंस इन अवर बॉडी, बट जब ऐसी स्थिति होगी आप दांत ही नहीं अच्छे से साफ करेंगे, जिसके कारण मासेस ऑफ द बैक्टीरियल सेल टुगेदर विद फूड पार्टिकल स्टिक टू द टीथ टू फॉर्म द डेंटल प्लेट, सेलाइवा कैन नॉट रीच द टूथ सर्फेस टू न्यूट्रलाइज द एसिड एज ओपेक कवर द टीथ, इसलिए कहा जाता है कि ब्रशिंग द टीथ आफ्टर ईटिंग रिमूव्स द प्लेट बिफोर द बैक्टीरिया प्रोड्यूस द एसिड, और इफ अनट्रीटेड आप दांत साफ नहीं किए तो ये माइक्रोऑर्गेनिज्म आपके दांतों में जमा होते रहेंगे और आपके दांत में कीड़ा लग जाएगा, आम भाषा में कहते हैं जिसे हम कहेंगे डेंटल कैरीज। अगर आप स्वस्थ रहना चाहते हैं, अच्छे रहना चाहते हैं, पीएमई विद्या में जो कार्यक्रम चल रहे हैं उनका आनंद लेना चाहते हैं, तो आप अपने दांतों को बढ़िया साफ करिए, और आपके दांत आपकी उम्र की निशानी होते हैं, अगर आपके दांत अच्छे बने रहे तो आप 100-125 साल तक जिएंगे, और अगर आपके दांत कहीं से भी गड़बड़ हो गए, डेंटल कैरीज हो गए, तो आपका फिर डाइजेशन प्रभावित होगा, आयु भी कम हो जाएगी, आपका फिर आगे चल के आपका लाइफ स्पेन भी कम हो जाएगा। तो देखिए दांतों से कितनी सारी हमारी अच्छाइयां भी जुड़ी हुई हैं, और अगर हम दांतों को साफ करेंगे तो अपने स्वास्थ्य का भी अच्छे से ध्यान रख पाएंगे। उत्तम विचार के साथ आपने अपना ये सत्र जो है समाप्त किया है, और मुझे ऐसी आशा है, और वैसे भी भारत में जो डेंटल केयर है उस पर बहुत कम ध्यान दिया जाता है ऐसा आंकड़े बताते हैं, लेकिन ऐसे सत्र जो यहाँ पर हो रहे हैं इनसे मुझे लग रहा है न सिर्फ बच्चों में बदलाव आएगा बल्कि घरों में बदलाव आएगा, और लोग जो है डेंटिस्ट की बात भी मानेंगे जैसे आपने कहा। तो ये सारी चीज़ें बहुत सारी बेहतर चीज़ों को लेकर आएंगी हमारी सोसाइटी में, और बच्चों को आपने ये साइंस का पाठ पढ़ाया कक्षा 10वीं का, उसके लिए बहुत बहुत आभार, बहुत धन्यवाद आपका। बहुत बहुत आपका भी आभार, और पीएमई विद्या चैनल का भी बहुत बहुत आभार जी, थैंक यू। चैनल 10 पर हमारी ये जो प्रस्तुति चल रही थी ये यहाँ पर समाप्त होती है, कहीं मत जाइएगा, अभी थोड़ी ही देर में हम फिर हाजिर होंगे अगली प्रस्तुति लेकर पीएमई विद्या चैनल पर, तब तक जुड़े रहिए हमारे साथ, नमस्कार।